सभी को मेरा सादर नमस्कार। मैं विश्व प्रकाश, नेचुरल न्यूरोथेरेपिस्ट, साउथ दिल्ली में मैं प्रैक्टिस करता हूँ। मेरे साथ है आज मेरे असिस्टेंट शादाब खान। इनको 3 दिन पहले काफ़ी तेज़ फीवर हुआ था और फीवर के कारण से पूरा गला चोक हो चुका था, बात बिल्कुल नहीं कर पा रहे थे और बहुत ज़्यादा गले में तकलीफ भी थी। तो फीवर की मेडिसिन ली क्योंकि ये काफ़ी दूर रहते हैं। तो कल कैसे भी मेरे पास आए, तो जब ये आए थे मेरे पास तो इनके गले से बिल्कुल आवाज़ नहीं। तो कल मैंने इन्हें केवल एक ही थेरेपी दिया और उससे इनको अभी काफ़ी बहुत ज़्यादा राहत है। तो वही थेरेपी मैं आज इनको मैं दोबारा से रिपीट करने वाला हूँ। तो शादाब जी, कैसा रहा था कल से आज तक का सेशन? आराम तो मिला है दर्द में, लेकिन अभी भी गले में पेन है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि ये अभी भी बात करने के लिए काफ़ी ताकत लगा रहे हैं। कल तो गले से आवाज़ ही नहीं आ रही थी। कई बार तो कुछ चीज़ें मुझको लिख कर बताया, बिल्कुल गले से आवाज़ नहीं आ रही थी, बहुत ज़्यादा दर्द था। पेन है, कफ। पेन और कफ अभी भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन कल एक सेशन से कफ आज बहुत ज़्यादा निकला है और गले का दर्द भी काफ़ी कम हुआ। जैसे कि ये बता रहे हैं कि गले में स्वेलिंग थी कल, आज भी है, लेकिन आज काफ़ी हद तक कम है। इनको छूने से कुछ कुछ लग रहा है। तो आइए देखता हूँ, मैं आज दिखाता हूँ कि कल क्या थेरेपी दिया था और इस जिससे इनको फ़र्क था। कल जो थेरेपी जो दिया था वो 2 तरह की थेरेपी मिक्स था। दोनों एक तरह से अपोजिट थेरेपी है, लेकिन मैंने कुछ सोच समझ कर इन पर अब ये अप्लाई किया और इससे इनको काफ़ी फिर फ़ायदा हुआ। तो ये जो भी पॉइंट्स हैं, जो भी थेरेपी हैं, ये सारे नेचुरल न्यूरोथेरेपी के अपने पॉइंट्स और देने का टेक्निक है। तो आइए देखते हैं कैसे मैंने कल इनको राहत दिया था। आइए। पैर मोड़िए। पेशेंट के पहले पैरों में तकिया लगाएंगे कुछ ऐसे और थोड़ा सा पैर फैला देंगे। पेशेंट का पैर फैलने के बाद ये एरिया थोड़ा खुल जाता है। ये ग्रोइन का पार्ट है। इस ग्रोइन के बीचों बीच यहाँ पर अंगूठे से प्रेशर अप्लाई करना है। कितनी देर? 6 सेकंड। फिर उठाया, फिर उसी पॉइंट पर दोबारा से 6 सेकंड, फिर तीसरी बार भी 6 सेकंड। ये 3 बार रिपीट करना है और 3 बार रिपीट करने के बाद आपने जो राइट वाली जो थाई है, यहाँ पर 3 पॉइंट, इस जॉइंट से थोड़ा सा नीचे और घुटने से ऊपर ऊपर 3 पॉइंट पर 1, 2 एंड 3, इस पॉइंट पर भी 6 सेकंड, 6 सेकंड, 6 सेकंड। ये करने के बाद तो 6 सेकंड प्रेशर अप्लाई करेंगे, फिर 6 सेकंड, फिर 6 सेकंड। इसको अप्लाई करने के बाद हम चले आएंगे चेस्ट पर। निप्पल के ठीक बीचों बीच वाले जो लाइन है, इसके इस तरफ पहले लेफ्ट में कितनी बार? 6 बार। 1, 2, 3, 4, 5, 6। ऐसे ही हमें फिर राइट में भी 6 बार। ठीक है। ये करने के बाद फिर पेशेंट को हमें उल्टा लेटाना है। उल्टे लेटे, उल्टे लेटाने के बाद इनके चेस्ट के नीचे हम पिलो लगा देंगे और अब इनके लेफ्ट साइड में हाथ को तिरछा रखते हुए आप ऐसे या तो 1, 2, 3 या फिर ऐसे डायरेक्टली 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9। फिर राइट में भी इसी तरह 9, थोड़ा दबाकर, फिर से लेफ्ट में दोबारा से 9, फिर दोबारा राइट में 9। इस चीज को हम करने के बाद फिर पेशेंट को सीधा कर देंगे। सीधा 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 लेटाने के बाद पेशेंट को फिर जो कॉलर बोन है, कॉलर बोन से थोड़ा ऊपर यहाँ पर अंगूठे से दबाएंगे। दबाने के बाद थोड़ा दर्द होगा, फिर यहाँ पर शोल्डर जॉइंट पर ऐसे हाथ को खिसकाते हुए रखना है 6 सेकंड। फिर से यहाँ पर दबाया 1 से 2 सेकंड। कॉलर बोन का ठीक ऊपर, यहाँ पर, उसके नीचे नहीं, ऊपर में जो गड्ढा बनता है यहाँ पर दबाया 1 से 2 सेकंड। फिर शोल्डर जॉइंट पर
तो इस प्रक्रिया को भी 2 बार रिपीट एक करना है। तो ये सारा जो चैन है, यहाँ पर 3 बार ग्रोइन पर, फिर इस पॉइंट पर 6 सेकंड 6 सेकंड 6 सेकंड, फिर चेस्ट पर ये हमने जो रब किया 6 टाइम लेफ्ट 6 टाइम राइट, फिर बैक पर किया 9 9 9 9, फिर यहाँ पर हमने प्रेस किया 1 से 2 सेकंड, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर। इस पूरे चैन को हम करने के बाद 1 मिनट का ब्रेक देंगे और 1 मिनट के बाद फिर से हम इसको दोबारा रिपीट करेंगे। हो जाने के बाद फिर से 1 मिनट का ब्रेक और फिर से एक बार और रिपीट करेंगे। तो इस तरह से हम इसको 3 बार रिपीट करेंगे। 3 बार रिपीट करने से 100% इस तरह की प्रॉब्लम में आराम मिल जाता है, जैसे कि अभी शादाब खान जी को मिल चुका है काफी हद तक।